अच्छा, जो बात हो रही थी वार्नर साहब की, वो पहले आईपीएल में गए, उन्होंने ट्राई मारी, वो रिजेक्ट हो गए वहाँ से, उनको किसी ने लिया ही नहीं। अच्छा, जैसे यहाँ पर आते हैं तो उनको कैप्टन बना देते हैं, कैप्टन बनाते हैं तो उनको आती पिच बुरी लगने लगी हमारी, तो हमारी चीज़ें फ़ौरन बुरी लगने लगती है, और प्रैक्टिस मैच में वो 3-3 दफ़ा आउट हो रहा है। देखें, हर कंट्री के प्लेयर्स का एक मिजाज है। हमें पता है कि ऑजीज़ कैसे होते हैं, डिफरेंट मिजाज के होते हैं, गुस्सा बहुत कर रहे होते हैं, हर चीज़ उनको परफेक्शन उनकी बहुत ज़्यादा है। और देखें वो कब आया, वार्नर जब कराची लैंड हुए हैं, मेरे ख्याल से एक आध दिन पहले ही लैंड हुए, तो नया कप्तान उसको अपनी टीम के साथ डेफिनेटली, देखें दोनों साइड को आपको देखना चाहिए, या फिर पहले से प्लान प्रोग्राम सेटल होने चाहिए कि आप आएंगे, आते ही आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाना है, क्या उन्होंने बताया या नहीं बताया। क्योंकि देखें, एक कप्तान हूँ, मैं कप्तान हूँ, मुझे अपनी टीम का ही नहीं पता कि मैंने कल उनका मैच है, क्या कल मैच में क्या मैंने कॉम्बिनेशन के तो साथ फिर खेलना है। फ्रेंचाइज ऑनर की गलती है कि उसने डेफिनेटली उनकी गलती है, मतलब फिर उसे नहीं लेना चाहिए था ना, कि एक बंदा वहां से उनकी रिजेक्ट गलती हुआ, मैंने है, कहा आजा भाई मेरे पास आ उनकी जा। गलती है कि भाई देखो उसको प्लान नहीं पता। देखो जब टीम सामने होती है ना, जब आपको पता चलता है, एक आध नेट करते हैं, एक दो दिन नेट करते हैं, आपको पता चलता है कि मैं किस कॉम्बिनेशन से जाऊंगा, पिच का बिहेवियर क्या होगा। अब टेलीफोन पे वो ऑस्ट्रेलिया में बैठा है, यहाँ आप बात कर रहे हैं, तो वो कंडीशन नहीं आती समझ में कि आप कॉम्बिनेशन क्या बनेंगे। लेकिन महमूद भाई, ठीक है, चलिए ये बात तो आपकी एक वैलिड है, लेकिन कुछ चीजों पे ये होता है कि मतलब अब मर्दी की नेट नहीं मिल रही, मुझे पिच अच्छी नहीं लग रही, तो भाई ये चीज नखरे नहीं करो, इतने नखरे नहीं करो यार। ये चीज़ें डेफिनेटली गलत हैं, क्योंकि आपको प्रैक्टिस करनी है। पिच मेरा ख्याल से जो मैंने देखी थी, पिच में कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी। देखें, कहीं भी आपको भी मैच में भी ऐसी पिचेस मिल जाती हैं जहाँ पर गेंद थोड़ा सा क्रिकेट लैंग्वेज में फंस के आ रहा होता है, टर्न हो रहा होता है या सीम कर रहा होता है पिच, तो आपको वहाँ पर भी तो मैनेज करना होता है। तो अगर आप प्रैक्टिस में भी अगर उस तरह मैनेज करेंगे तो आपको वहाँ फ़ायदा होता है। तो और ये बड़े बहाने होते हैं, ये आप तो माशाल्लाह बड़े सीनियर आदमी हैं, बड़े बहाने होते हैं। हम भी जब अपने दौर में गली क्रिकेट खेलते थे ना, आउट हो जाते थे, बोलते थे यार सामने कुछ था, मजा नहीं आया। तो भाई ये नहीं करें आप, लेकिन ठीक है, आप इसमें एक्सक्यूजेज जो होते हैं वो बड़े ढूंढ लेते हैं।